साउंड चेक करते करते 100 मीटर 150 मीटर 200 मीटर जितना दूर हो पाएगा मैं उतना दूर लेके जाऊंगा, ठीक है। यहाँ पर देखो भाई माइक्रोफोन यूज नहीं है, आप मेरा ऑडियो सुन रहे हो रॉ। आप लोग जो साउंड सुन रहे हो एकदम रॉ साउंड है। तो कैसे हो आप लोग, मैं किशोर गौतम, आप लोग देख रहे हैं किशोर KSC। अगर आप लोग कॉपी से परेशान हो चुके हैं तो अब कोई घबराने की बात नहीं है। ATI Pro लेके आ चुका है ऑडियोफ्लिक्स का एक स्पीकर जो हाउस ऑफ ATI Pro होने वाला है। कंपनी ATI Pro का ही है। यहाँ पर देखो ब्रांड बाय ATI Pro, लेकिन ये ब्रांडिंग है ऑडियोफ्लिक्स जो काफी सस्ता में बिकता है, काफी सस्ता है, लेकिन भरोसा ATI Pro का मिलेगा। इसका मॉडल नंबर होने वाला है AFX15650 15650। यहाँ पर साफ साफ मेंशन किया गया है 650 वाट का स्पीकर है। इसका मैग्नेट साइज 220x25H लिखा गया है, सब कुछ मेंशन किया गया है, यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। चलो देरी नहीं करेंगे, इसको स्पीकर दिखता कैसा है मैं इसको पहले स्पीकर दिखा देता हूँ आप लोग को। यहाँ पर देखो भाई काफी प्रीमियम लुक में है। दाम सस्ता तो क्या हुआ भाई, क्वालिटी कोई कंप्रोमाइज नहीं किया है, क्वालिटी में कोई कंजूसी नहीं किया है। यहाँ पर देखो ब्रांडिंग साफ साफ मेंशन किया गया है AFX15650 लो फ्रीक्वेंसी स्पीकर, सीधा यहाँ पर लिखा गया है। इम्पीडेंस 15 इंची का स्पीकर है और मैक्स पावर 1300 वाट, बोले तो 4 इंची वॉइस कोयल में 650 वाट का RMS है। और इसका फ्रीक्वेंसी काम करता है 40 हर्ट्ज से लेकर 1000 हर्ट्ज तक। इम्पीडेंस 8 ओम से। मैग्नेट के साथ यहाँ पर साफ साफ मेंशन कर चुके हैं। अब बात करूँ तो स्पाइडर की, स्पाइडर में कॉटन स्पाइडर जैसा लग रहा है। और पेपर की बात करूँ तो भाई पेपर भी अच्छी लग रही है, एक्समैक्स भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, सब कुछ भाई। देखो ATI Pro एक चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगता है ATI Pro का, वो छोटी छोटी चीज़ को भी बहुत ध्यान दे रहे हैं भाई। कॉपी में आपका नाम खराब हो रहा है, इसलिए कॉपी खरीदना ही क्यों है। तो ATI Pro ने सोचा भाई कॉपी बहुत सारे खरीद के अपना पैसा बर्बाद कर रहे हैं, तो भाई कस्टमर को ज़्यादा परेशान ना हो बोल के ATI Pro ने सस्ता में एक ब्रांड लॉन्च किया था। उस ब्रांड का नाम है ऑडियोफ्लिक्स हाउस ऑफ ATI Pro। काफ़ी है ये स्पीकर, बजता कैसा है अब इसकी तारीफ नहीं करेंगे ज़्यादा, क्योंकि भरोसा ATI Pro का है, थोड़ा सस्ता है। चलो अभी तुरंत इसका 825 में कैबिनेट में अपना 825 या 725 कैबिनेट में इसको भी साउंड चेक करेंगे। अच्छा बजेगा तो इसका भी अच्छा बोलेंगे। प्राइस के हिसाब से अच्छा बजना चाहिए, क्योंकि काफ़ी से भी काफ़ी सस्ता स्पीकर है। चलो भाई वीडियो से कहीं मत जाना, वीडियो में बने रहना। स्पीकर अच्छा होना चाहिए ATI Pro का, मुझे काफ़ी ज़्यादा भरोसा लगता है ATI Pro से, क्योंकि ATI Pro में इतने ज़्यादा वेराइटी भाई। फाइनली अपना ऑडियोफ्लिक्स का 650 वाट का स्पीकर लग के रेडी हो चुका है। इसका मॉडल नंबर आप सभी को मालूम है AFX15650 4 इंची वॉइस कोयल अंतर्गत 650 वाट का एक स्पीकर है। कम प्राइस में ATI Pro का अच्छा ही स्पीकर है। अगर आपको किसी को भी कॉपी स्पीकर खरीदने के सोच रहे हो तो भाई कॉपी को आज से मारो लात, आज से ले आओ ऑडियोफ्लिक्स का 15 इंची स्पीकर, ठीक है भाई। गाना बजा भाई। आप सोच रहे होंगे स्पीकर भाई सस्ता है, क्वालिटी अच्छा नहीं आएगा। अभी मैं आपको ऑन म्यूजिक भाई दूसरा गाना लगाओ, इस गाना में कॉपीराइट लगेगा। म्यूजिक चलते चलते मैं आपको कम से कम 100 मीटर 150 मीटर 200 मीटर तक दूर लेके जाऊंगा। यहाँ पर देख सकते हो कोई भी माइक्रोफोन माइक हेड एंड माइक यूज नहीं किया है। मैं कोई भी प्रोडक्ट का जब रिव्यू करता हूँ 100% सोच समझ के परख के ही रिव्यू करता हूँ। ऐसा नहीं मेरे पास स्पीकर आ गया भाई उठाओ हेलो नमस्कार बोल के मैं वीडियो नहीं बनाता हूँ, पहले उसको रगड़ के बजाता हूँ। ये स्पीकर आया हुआ कम से कम 1.5 से 2.5 महीना हो चुका है, मैंने 2 महीने से तो ऊपर ही हुआ होगा, उससे कम नहीं हुआ है। इसको हम लोग रेगुलर बजा रहे थे, बजाते बजाते देखो पेपर सब थोड़ा पुराना भी हो चुका है। इसीलिए हम लोग हर स्पीकर को अच्छी तरह से पहले परखते हैं, उसके बाद में ही इसका वीडियो बनाते हैं। चलो मैं आपको साउंड चेक करते करते 100 मीटर 150 मीटर 200 मीटर जितना दूर हो पाएगा मैं उतना दूर लेके जाऊंगा, ठीक है। यहाँ पर देखो भाई माइक्रोफोन यूज नहीं है, आप मेरा ऑडियो सुन रहे हो रॉ ऑडियो है भाई। वॉल्यूम दे।
रहा है। हम लोग का जो भी वीडियो में देखते हो पूरा ऑर्गेनिक होता है। Yeah, it's like a remix. मैं कहाँ तक जा सकूंगा, मैं वहीं तक जा रहा हूँ, ठीक है। Yeah, Iguana Kabasa remix. चलो अब हम लोग यहाँ से साउंड एक बार आपको मैं बोलूँगा, जूम करके भी दिखाऊंगा। देखो आप लोग जो साउंड सुन रहे हो एकदम रॉ साउंड है। Iguana Kabasa remix. देखो आप लोग समझ गए होंगे, हम लोग जो भी वीडियो बनाते हैं एकदम रॉ वीडियो बनाते हैं, कोई भी छेड़खानी नहीं करते वीडियो में, क्योंकि आप लोगों को जो साउंड चेक मिले वो हमेशा ऑर्गेनिक मिले। आपको मुझ पर भरोसा हो, जो प्रोडक्ट का रिव्यू करता हूँ उस प्रोडक्ट पर भरोसा हो, इसीलिए सस्ता है पर बहुत अच्छा है। ऑडियोफिलिक्स का स्पीकर है, ठीक है। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देख लिया है तो भाई अगर आपको ये स्पीकर ख़रीदना है तो अपने नज़दीकी डिस्ट्रीब्यूटर, नज़दीकी डीलर से ख़रीद सकते हो। अगर आपको किशोर भाई से ख़रीदना है तो एक बार मुझको सेवा का मौका दे सकते हो, मुझसे भी ख़रीद सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, दूसरा वीडियो मिलेंगे। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।